क्या आप जानते हैं कि जब आप छींकते हैं तो आपका दिल 1 मिलीसेकंड के लिए रुक जाता है? हाँ, जब आप छींकते हैं तो शरीर पर इतना दबाव पड़ता है कि तंत्रिका प्रतिक्रिया के कारण हृदय कुछ समय के लिए धड़कना बंद हो जाता है। मेरा मतलब है, हर बार जब आप छींकते हैं तो मेरा दिल थोड़ा टूट जाता है। जब आप छींकते हैं तो आपका शरीर इतना प्रेशर बनाता है कि आपका दिल सचमुच 1 मिलीसेकंड के लिए रुक जाता है। यह एक वाइल्ड नर्व रिएक्शन है, जैसे खुद को एक मिनी हार्ट ब्रेक देना। इसीलिए इस्लाम में छींकने के बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, जिसका अर्थ है सारी प्रशंसा अल्लाह के लिए है। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।